साहब का वीडियो है भाई लोगों। एक और भागो भागो। यहाँ तक आ गया ये। जमल पीछे आ जाओ, जमल पीछे आ जाओ। हट जाओ। सारा आ रहा हूँ। मैं उसको बोला रुक ले, बोले तब क्या बोल रहा है, हो जाए जो हो जाए। बाप का बेटा वहीं खड़ा रहेगा। ये जगह भी नहीं बनाई भाई जाने की। मैंने कहा उसको, मैंने कहा रुक ले भाई यहाँ पे। उस बोले मैं क्या बोला, मैंने कहा रुक ले यहाँ पे, तब क्या रहा होगा जो। बच गए भाई, वो तो बच गए। अरे गिर जाते हैं बोले। ये देखिए इतना खतरनाक खौफनाक नज़ारा। ये देखिए इतना खतरनाक खौफनाक नज़ारा है।